घर के 4 लोग मिलकर एक बहू की खुशियों का ख्याल नहीं रख सकते, लेकिन उम्मीद रखते हैं कि वो अकेली बहू पूरे घर और पूरे ख़ानदान की खुशियों का ख्याल रखे। आखिर क्यों? वो भी तो इंसान है। प्लीज़ कोई भी ससुराल वाले बहू को बहू नहीं, बहू को बेटी समझें। अगर आज आप बहू को बेटी समझेंगे तो कल आपकी बेटियां भी अपने घर में बसेंगी। अगर बहू को तंग करेंगे तो याद रखें आपकी बेटियां भी इसी तरह तंग होंगी।